एक छोटा सा बंदर अपने बूढ़े पिता के साथ सड़कों पर रहता था। एक दिन उसके पिता बीमार पड़ गए और काम करने लायक नहीं रहे। बंदर रोया, लेकिन उसने हार नहीं मानी। वह हर दिन बोझ उठाता, दुकानों की सफाई करता और कंस्ट्रक्शन साइट पर काम करता। उसके हाथ दुखते थे, लेकिन उसका हौसला मजबूत था। कमाए हुए पैसों से उसने अपने पिता के लिए खाना और दवा खरीदी। धीरे धीरे उसके पिता ठीक होने लगे और फिर मुस्कुरा उठे। जो लोग पहले उस बंदर को नजरअंदाज करते थे, अब उसे सम्मान की नजरों से देखने लगे।